स्पेस जो दिखने में बिल्कुल ब्लैक और शांत नजर आती है, असल में जहां इतना कुछ हो रहा है जो ना ही हम सुन सकते हैं और ना ही समझ सकते हैं। नासा के प्रोब्स ने स्पेस में कुछ ऐसी अजीब आवाजें रिकॉर्ड की है, जिनको सुनने के बाद हर इंसान का दिमाग दंग रह जाता है। आज से करीब 44 साल पहले 5 सितंबर 1977 को नासा ने एक स्पेस प्रोब इंटरस्टेलर स्पेस के लिए रवाना किया था। स्पेस प्रोब वाइजर 1 के नाम से जाना जाता है, जो पिछले 44 सालों से लगातार नासा के बेस स्टेशन से कांटेक्ट में है। वाइजर 1 को एक ऐसे मिशन पर रवाना किया गया था जहां से उसके वापस आने की कोई उम्मीद नहीं है। ये स्पेस प्रोब डीप स्पेस में 61,500 किलोमीटर की स्पीड से ट्रेवल कर रहा है, और इस वक्त यह हमसे बहुत दूर स्पेस के अंधेरों में तैरता हुआ हमें हमारे सोलर सिस्टम और इस यूनिवर्स के बारे में मालूमात भेज रहा है। और स्पेस के इस हिस्से को हम इंटरस्टेलर स्पेस भी कहते हैं। 2012 में इंटरस्टेलर स्पेस में दाखिल होते ही एक दिन नासा के साइंटिस्ट को वाइजर 1 की तरफ से एक ऐसा सिग्नल रिसीव हुआ जो सबके रोंगटे खड़े करने वाला था। जब उस सिग्नल को रिकॉर्ड किया गया तो उसमें एक ऐसी अजीबोगरीब आवाज थी, जो वाइजर 1 ने रिकॉर्ड की थी। हमारी दुनिया से करोड़ों किलोमीटर दूर स्पेस की गहराइयों में क्या चीज थी, जिसकी आवाज ने साइंटिस्ट्स के रोंगटे खड़े कर दिए थे। ये आज से करीब 1400 करोड़ किलोमीटर दूर रिकॉर्ड की गई थी, और यह एक ऐसी आवाज थी जो खत्म या कम होने का नाम ही नहीं ले रही थी। संस्थानों ने कई दिनों तक इंतजार किया, लेकिन यह आवाज खत्म तो दूर की बात पर यह कम भी नहीं हो रही थी। देखते ही देखते एक साल गुजरा, फिर दूसरा साल, और फिर पूरे 3 सालों के बाद इस अजीबोगरीब आवाज की इंटेंसिटी में कुछ कमी देखा गया। यह आवाज वाइजर 1 की 40 सालों की हिस्ट्री में रिकॉर्ड होने वाली सबसे लंबी आवाज थी, जिसने साइंटिस्ट्स की नींद उड़ा रखी थी। लेकिन इस आवाज के अलावा साइंटिस्ट्स को एक और चीज भी लगातार परेशान कर रही थी। जी हाँ, जिस पॉइंट पर वाइजर 1 ने पहली बार इस आवाज को रिकॉर्ड किया था, पूरे 3 सालों के बाद वो उस पॉइंट से 160 करोड़ किलोमीटर दूर जा चुका था। लेकिन फिर भी यह आवाज वैसी की वैसी ही थी। 160 करोड़ किलोमीटर मतलब ये डिस्टेंस इतना ही हुआ जितना जमीन से चांद तक के पूरे 4000 चक्कर लगाए जाएं। स्पेस में इतने ज्यादा डिस्टेंस तक फैलने वाली आवाज आखिर आ कहां से रही थी, इसी बात ने बड़े बड़े रिसर्च और साइंटिस्ट को चकरा कर रख दिया था। एक बात तो कंफर्म थी कि हमारे सोलर सिस्टम के बाहर कोई ना कोई ऐसी ताकत जरूर छुपी है जो इस आवाज की वजह बन रही है। लेकिन स्पेस में तो कोई आवाज ही नहीं होती, तो आखिर इसको रिकॉर्ड कैसे किया गया? यह बात हकीकत है कि इस देश में जाते साथ ही कानों पर किसी किस्म की भी कोई आवाज नहीं पड़ती है। इवन अगर स्पेस वॉक के दौरान एस्ट्रोनॉट्स के बिल्कुल बराबर में कोई धमाका ही क्यों ना हो जाए। वह धमाका दिखेगा तो सही, लेकिन उसकी आवाज कानों तक नहीं पहुंच सकेगी। आवाज जिसको हमारे कानों तक पहुंचने के लिए हवा और एटमॉस्फेयर की जरूरत होती है, यह दोनों चीजें ही स्पेस में मौजूद नहीं है। इसी वजह से स्पेस में किसी किस्म की भी आवाज ट्रैवल नहीं कर सकती। स्पेस में साउंड वेव्स ट्रेवल नहीं कर सकती, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स स्पेस में आसानी से ट्रेवल कर सकती है। बेशक हमारे कान इन वेव्स नहीं सुन सकते, लेकिन वाइजर 1 ने इन वेव्स को रिकॉर्ड करके हमें अर्थ तक भेजा ताकि हम इनको डिकोड करके सुन सकें। यही वह अनोखी आवाज थी जो वाइजर 1 ने इंटरस्टेलर स्पेस से भेजी थी। कुछ साइंटिस्ट्स का कहना है कि यह आवाज स्पेस में मौजूद प्लाज्मा वेव्स के ट्रैवल करने से आई होगी, जबकि कुछ रिसर्चर्स का कहना है कि डीप स्पेस में जरूर कुछ ऐसी ताकतें मौजूद है जिनकी एनर्जी की वजह से यह आवाज पैदा होती है। वो कौन सी ताकतें हैं, उनकी एनर्जी आवाज क्यों रिलीज करती हैं, यह सोचने समझने और जानने की काबिलियत हम इंसानों के पास अभी तक मौजूद नहीं है। वॉइगर 1 अपने एंटेना से कैप्चर करके उनको रेडियो सिग्नल में कन्वर्ट करता है और फिर अर्थ की तरफ ट्रांसमिट कर देता है। बेशक यह मैसेज की लाइट की स्पीड से ट्रैवल करता है, फिर भी इसको अर्थ पर मौजूद नासा के एंटेना तक पहुंचने में पूरे 21 घंटे लग जाते हैं।
यह पहली बार नहीं था जब वाइजर 1 ने हमें कोई अनोखी आवाज भेजी थी, इससे पहले भी नासा स्पेस से कई अनोखी आवाज में रिकॉर्ड करने में कामयाब हो चुका है। 2007 में भी एक ऐसा वाकया हुआ था जिसने साइंटिस्ट्स को हैरत में डाल दिया था। रेजिकस को स्पेस में कुछ ऐसे सिग्नल मिले जो किसी भी तरह से नॉर्मल नहीं है। खामोशी के आलम में कुछ ऐसी आवाजें आने लगी जो आधे सेकंड में ही गायब हो जाती थी। यह आवाजें सुनकर ऐसा लग रहा था कि शायद कोई एलियन वॉरशिप लेजर बीम से वाइजर पर हमला करने की कोशिश कर रहा है। रिकॉर्ड होने वाली यह आवाज है जिनको फास्ट रेडियो बर्स्ट्स कहा जाता है, कुछ ऐसी थी। ये आवाजें सुनकर साइंटिस्ट्स को एक बात तो कंफर्म हो गई कि हम जितना ज्यादा डीप स्पेस के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, हम उतना ज्यादा ही सवालों में उलझते जाएंगे। रिसर्चर्स का मानना है कि यह रेडियो बर्स्ट्स ब्लैक होल में या फिर करोड़ों लाइट ईयर्स दूर किसी सुपरनोवा एक्सप्लोजन का नतीजा हो सकती है। कई रिसर्च का तो यह भी ख्याल है कि दूसरे प्लैनेट्स में एलियंस हमसे बहुत ज्यादा एडवांस्ड हैं और वह अपनी स्पेसशिप्स को इन रेडियो बर्स्ट्स के जरिए चार्ज करते हैं। शायद इनमें से चंद रेडियो बर्स्ट्स हमारे स्पेस प्रोब से टकरा गए हो या सिर्फ उसके बराबर से गुजरे हों। लेकिन इस अजीब आवाज की असल हकीकत अभी तक किसी को भी मालूम नहीं है। यह तो रही वो आवाजें जो नासा ने इंटरस्टेलर स्पेस से रिकॉर्ड की, लेकिन ऐसी अजीबोगरीब आवाज रिकॉर्ड करने के लिए इतना दूर जाने की भी जरूरत नहीं है। हमारे अपने सोलर सिस्टम से भी नासा कई अनोखी और खौफनाक आवाज रिकॉर्ड कर चुका है। वाइजर 2 जो नासा ने हमारे सोलर सिस्टम के प्लैनेट्स की रिसर्च के लिए लॉन्च किया था, उसने भी कई ऐसी आवाजें रिकॉर्ड किए हैं जिन्होंने पूरी दुनिया को परेशानी में डाल रखा है। यह जुपिटर चांद जो गैनीमीड के नाम से जाना जाता है, और यह है इसकी आवाज जो वाकई आपके रोंगटे खड़े करने वाली है। साइंटिस्ट्स का मानना है कि ये आवाज ऐसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की है जिनसे पोलर लाइट्स बनती है। जिस तरह अर्थ के कई हिस्सों में आसमान पर पोलाइट नजर आती है, इसी तरह से सैटर्न, जुपिटर और गैनीमीड में भी पोलर लाइट्स बनती है, और यह पॉसिबल है कि जो आवाज अभी आपने सुनी वह जुपिटर के मून गैनीमीड में पैदा होने वाली पोलर लाइट्स की कन्वर्टेड आवाज हो। अभी तक जो भी अजीब आवाजें आप सुन चुके हैं वो किसी और ने नहीं बल्कि नासा ने ऑफिशियली पब्लिश की है और उनमें कोई एडिटिंग नहीं की गई। सैटर्न जो हमारे सोलर सिस्टम का ही एक प्लेनेट है, नासा ने यहाँ से भी कुछ अजीब आवाजें रिकॉर्ड की है। नासा का मानना है कि आवाज कसीनी स्पेसक्राफ्ट ने सैटर्न से निकलने वाली रेडियो वेव्स को कन्वर्ट करके भेजी है, और यह भी शायद सैटर्न में मौजूद पोलर लाइट का ही नतीजा है। विजर 1 जो पिछले 44 साल से हमें आउटर स्पेस की फोटोज और इंफॉर्मेशन दे रहा है, दुख की बात यह है कि बहुत जल्द ही हम उसको हमेशा हमेशा के लिए खोने वाले हैं। नासा का कहना है कि वॉयगर 1 के पास सिर्फ इतनी पावर मौजूद है कि वह अगले 1 या 2 सालों तक हमसे कांटेक्ट में रह सकता है। उसके बाद हमारे पास सिर्फ उसकी यह फोटोज ही बाकी रह जाएंगे। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना। ऐसे ही रोचक और बढ़िया जानकारी के लिए इस चैनल से जुड़े रहें और जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। गुड बाय।